फरामीन, फरामीन और उनकी और किताबों, और उनकी किताबों के बारे में मैं अर्ज करने लगा। आज आ, से तकरीबन साढे आठ सौ साल पहले, सईदुल्ला आलमा अब्दुल रहमान इब्ने जौजी, जौजी रहमतुल्लाही ताला ने एक किताब बनाम मौलिदुल रूस लिखी, जिसकी जिस, जिस के रवायत में फरमाते हैं कि सदना अहमद मुजतबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जश्न विलादत, विलादत मनाने वालों को वो वो बरकत इज्जत भलाई और फखर मिलेगा और फरमाते मोतियों का इमामा मिलेगा और फरमाते सब्ज पहन कर वो दाखिल जन्नत होगा कौन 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 जो सरकारी का जश्न विलादत मनाने वाला है उसको ये ये, ये बुजुर्ग जो हैं तकरीबन साढ़े आठ सौ साल पहले ये, ये, ये की किताब लिखी उसका मैंने कुछ, कुछ आपको अर्ज किया, किया है मौलूदुल उरूस तो में ये पढ़ सकते हैं और 923 हिजरी में यानी तकरीबन पाँच सौ साल पहले के अजीम बुजुर्ग इमाम अहमद बिन मोहम्मद कस्तलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं सरकारे दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के महीने में मुसलमान हमेशा से महफिल मिलाद करते आए हैं और विलादत की खुशी में दावतें देते हैं खाने पकवाते हैं और खूब सदका और खैरात देते आए हैं। कहते हैं कहते कि खूब खुशी का इजहार करते हैं और दिल खोल कर खर्च करते हैं नीज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत का जिक्र आपकी विलादत बासादत के जिक्र का एहतमाम करते आए हैं चुनाचे उन पर अल्लाह पाक, पाक के बहुत के बड़े फजल और बरकतों का नजूल होता है। रातों को ईद यानी खुशी का दिन बना लिया मजीद आ फरमाते हैं मिलाद शरीफ की खुशी उसके लिए सख्त मुसीबत है जिसके दिल में बीमारी और इनाद है इसी तरह सैयदना अबू शम्मा रहमतुल्लाह ताला ने जो के इमाम नबीवी रहमतुल्लाह ताला के उस्ताद हैं है। आप फरमाते हैं कि हमारे ज़माने में जो नया काम किया जाता है वो ये है कि लोग हर साल अल्लाह पाक के रहमत वाले नबी के मिलाद के दिन सदक़ात और खैरात और ख़ुशी का इजहार करने के लिए अपने घरों को और गलियों को सजाते हैं क्योंकि इसमें कई फायदे हैं सबसे बड़ी बात यह है कि अल्लाह पाक ने अपने महबूब वसल्लम को पैदा फरमा कर और रमतुल्ल आलमीन बनाकर भेजा है ये उसका अपने बंदों पर बहुत बड़ा एहसान है जिसका शुक्र अदा करने के लिए खुशी का इजहार किया जाता है गैज़ में जल जाए बेदीनों के दिल यार अल्लाह की कसरत कीजिए यार अल्लाह के नारे से हमको प्यार है जिसने ये नारा लगाया उसका बेड़ा पार है अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलाम अलैका या हबीब अल्लाह सल्लु हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद